Zinc metal react with this acid to form the metal salt and hydrogen gas. So means it is a displacement reaction. Displacement reaction means more reactive element displaces less reactive elements from its aqueous solution. तो देखिए हमारे पास ये जिंक मेटल है, तो जिंक मेटल की रिएक्शन हम किसके साथ करेंगे, हमारे पास ये सल्फ्यूरिक एसिड है डाइल्यूटेड। तो जिंक मेटल जो है रिएक्ट करेगा सल्फ्यूरिक एसिड से, तो बनेगा क्या आपका जिंक सल्फेट एंड हाइड्रोजन गैस। तो हाइड्रोजन गैस को हम कैसे आइडेंटिफाई कर पाएंगे, उसमें हम क्या करेंगे, बर्निंग कैंडल पास करेंगे तो पॉप साउंड प्रोड्यूस होगा। तो देखिए जिंक मेटल है, इसको हम इस कोनिकल फ्लास्क में ऐड कर दे रहे हैं। तो कोनिकल फ्लास्क में हमने ऐड कर दिया। अब इसमें हम सल्फ्यूरिक एसिड ऐड करेंगे। ये सल्फ्यूरिक एसिड हमने ऐड किया। सल्फ्यूरिक एसिड ऐड करने के बाद इसमें हम बलून्स लगा देंगे, जिससे जो गैस बनेगी उसमें स्टोर हो जाएगी। देखिए बलून को भी हमने लगा दिया है। अब यहाँ जो गैस बनेगी वो इस बलून में स्टोर होगी। जैसे आप यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये जो गैस यहाँ पे बन रही है वो क्या है, हाइड्रोजन गैस है। तो हाइड्रोजन गैस पॉप साउंड प्रोड्यूस करेगी, साथ में फ्लेमेबल भी होती है ये। तो देखिए इस बलून्स में हाइड्रोजन गैस फिल हो गई है। अब इसमें हम बर्निंग कैंडल यदि ले जाएंगे तो बर्निंग कैंडल पास करने पे यहाँ पे पॉप साउंड प्रोड्यूस होगा।